अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद हफ़ीज़ है। मैं नौशहर से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरी कमर में दर्द था काफ़ी और बहुत सी जगहों से मैंने इलाज किया है। पेशावर डबगरी गार्डन से मैंने ट्रीटमेंट ली है, गोले वगैरह, लेकिन आराम नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे आए हैं सीजीपी में और हमने 6 सेशन लिए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर है। 100 में से 100 तकरीबन बेहतर है। हम लोगों के लिए आपका क्या मशवरा? और मेरी यही मशवरा है लोगों को कि ऑन ट्रीटमेंट से ये काफ़ी अच्छा है, बग़ैर दवाई के, बग़ैर ऑपरेशन के। और थोड़ी सी तकलीफ़ होती है इंसान को, लेकिन काफ़ी बेहतर है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 100 में से 100 2 दिन में ठीक हो गया हूँ।